प्रिय व्यूअर, नमस्कार। मैं आज आप लोगों के मौसम चेंज होने के कारण जो सर्दी जुकाम और खांसी हो रही है, उसका होम्योपैथिक से इलाज कैसे करें, इसके बारे में बताने जा रहा हूँ। हमें गर्व है कि होम्योपैथिक एक कारगर और अच्छी पद्धति है। इसमें साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और इसका जड़ से कोई भी समस्या रोग हो उसका निदान होता है। मैं आज इस सर्दी जुकाम खांसी जो हो रही है मौसम चेंज होने के कारण, बच्चे बूढ़े एवं जवान सभी लोग इसमें ज़्यादा परेशान होते हैं। तो मैं इस रोग का, इस समस्या का निदान के लिए आज मैं होम्योपैथिक में कुछ दवाइयों का वर्णन करूंगा, जिसको 5-5 बूंद लेने से दिन में 3 बार 2-3 दिन लेने से रोगों से निदान मिल जाता है। जैसे अब हम छोटी सी उपमा देता हूँ। एंटिम टाट कफ सोखने की इसमें असीम शक्ति है। जब भी गला में खराश हो, छाती में खराश हो, घड़घड़ाहट हो, तो एंटिम टाट को याद जरूर करना चाहिए और इसकी 5-5 बूंद दिन में 3 बार लेना चाहिए। इसके साथ आपको हीपर सल्फर, जो कि आजकल जो मौसम चेंज हो रहा है, इसमें कफ सोखने की अथाह शक्ति है और कफ की समस्या से इसे निदान दिलाता है। और इसके साथ में अगर सर दर्द, नींद आती है, सुस्ती आती है, तो जेल्समीनियम को भी आप लेना ना भूलेंगे। जेल्समीनियम एक अच्छी दवाई है और सुविधा के लिए ये दोनों दवाइयों को एक साथ मिला करके आप आराम से 5-5 बूंद दिन भर में 3 बार लें और रोगों से निदान पाएं। थैंक यू सर।